अस्सलाम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात करूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भाई को मिलती नहीं है। ये माशाल्लाह मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान, माशाल्लाह मुंदरी भेड़ें खड़ी हैं और गब्बन माशाल्लाह जिस मैंने भी लेने मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान ज़रूर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ही प्यारी चीज़ें मिलेंगी और ओरिजिनल चीज़ें मिलेंगी। माशाल्लाह इनके सबके नकोड़े चेक करें। पहले नंबर पे इसका नकोड़ा चेक करें, नकोड़ा से लेकर, और दूसरे नंबर पे इसका नाक चेक करें। माशाल्लाह नकोड़े चेक करें, नस्ल चेक करें, त्रीजे मुंह देकर, और ये माशाल्लाह इसका नकोड़ा चेक करें। चौथी होते कर ये देखिए माशा प्योर कक्की है माशाल्लाह। चौथे नंबर पे पाँचवीं अंगूठी का, पाँचवीं है माशाल्लाह। छवीं का, छवें नंबर पे है। सातवीं का यार, सातवीं है, और आठवीं ये माशाल्लाह, आठवीं माशाल्लाह। बहुत ही प्यारे नकोड़े, खूबसूरत चीज़ें खड़ी है माशाल्लाह। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान, जिस मैंने भी लेनी है रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएगा। सारी फोर्स है माशाल्लाह, जिस मैंने भी लेनी है गोट फार्मिंग करनी है मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान ज़रूर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ही प्यारी चीज़ें मिलेंगी और ओरिजिनल चीज़ें मिलेंगी, खूबसूरत चीज़ें। देखिए प्योर माशाल्लाह कक्की भेड़े और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह सारी खड़ी हुई है। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान, हमारे फार्म पे आप इंशाल्लाह ज़रूर विजिट करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ही प्यारे जानवर मिलेंगे और सारे माशाल्लाह खूबसूरत जानवर मिलेंगे। बिल्कुल एक से बड़ी एक चीज़ें मिलेंगी, बिल्कुल नया हीरे मिलेंगे माशाल्लाह। माशाल्लाह चीज़ें चेक करें, उनकी क्वालिटी चेक करें, बिल्कुल बेहतरीन क्वालिटी है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें खड़ी हुई हैं, अच्छी हाइट है माशाल्लाह, सबकी लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह खड़ी हैं और सारी फोर सेल है बिल्कुल माशाल्लाह।